Alright guys, welcome back to the latest unboxing series. So this is MI 4K setup box. जिस तरीके से Google Chromecast और Amazon Fire TV Stick है, उसी तरीके से कुछ जो है MI भी लेके आया, because I have been using Google Chromecast and Amazon Fire TV Stick plus the Apple TV. So ये मैंने सोचा कि इसको एक्सप्लोर किया जाए और हमारे घर में लगाया जाए. घर मतलब हमारे बिहार वाले घर में, नॉट मुंबई वाले घर में. तो इसको अभी देखते हैं कि, और ये MI के ऑफिशियल वेबसाइट से ही मैंने ऑर्डर किया है, क्योंकि ऑब्वियसली अभी लॉकडाउन है और लॉकडाउन के वक्त ज़्यादा चीज़ जो है, मतलब आप समझ ही गए. आई डोंट थिंक इसमें कुछ बहुत ज़्यादा चीज़ होगा अनबॉक्सिंग या इस तरीके से दिखा. अच्छा, वी हैव सीजर ऑल्सो. आई एम सच अ फूल. आई डिडंट गो थ्रू. तुम्हारे पास इधर सीजर भी रखा हुआ था. अनबॉक्सिंग करने वाला चीज़ में जो है ना, मतलब जितने अच्छे से आप करें, ये दीज स्टफ इज़ नॉट अ गुड साइन, बट या इट्स फाइन. नीचे भी आप देखिए कितने सारे अमेजोन के रैपर्स रखे हुए हैं. ओके, सो यस, इट कम्स इन अ वेरी सिंपल सॉर्ट ऑफ बॉक्स, जिसमें कि बस मतलब कुछ ज़्यादा फैंसी जैसे ये बोस वगैरह बनाता है वैसा, या हो सकता है इसके अंदर वो लोग कुछ डाले हो, बट आई डोंट थिंक कि MI विल बी डूइंग दिस स्टफ. सो ओह, आई वाज रॉन्ग. मतलब आई वाज राइट कि MI भी इस तरीके से बॉक्स देता है. तो एक तो ऐसा बॉक्स, इसी तरीके से उन्होंने MI का स्पीकर भी दिया है. ये देखो, इस बॉक्स को दिया, इसमें कि ये MI का ब्रांडिंग करते हैं. ये देखो, सो दिस इज़ क्वाइट कूल. जिस तरीके से अमेज़ोन करता है उसी तरीके से तो ये MI वाला, लेकिन इन्होंने बाहर में नहीं दिया है. सो यस, दिस इज़ द MI बॉक्स, जिसके थ्रू आप किसी भी पुराने टीवी को जो है मतलब स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट कर सकते हैं. सो ये आप इधर यहाँ से खोलें, और मैंने जैसा कि कहा इसमें काफ़ी सिंपल चीज़ें होंगी. ये वाओ, दिस इज़ क्वाइट स्लिम एंड ट्रिम. सो दिस इज़, इसमें आपको HDMI सेटअप बॉक्स का है, एक USB है, ताकि आप शायद USB पता नहीं क्यों दिया है इन लोगों ने. एंड देन येस, यूज़र मैनुअल यू हैव, एंड देन यू हैव द एडेप्टर. ओके, दिस USB केबल इज़ नो, एक HDMI का इन्होंने पोर्ट भी दिया है, विच इज़ गुड ऑफ देम. बट ये USB क्यों है ये मुझे पता नहीं. शायद ये माउस वगैरह लगाने के लिए होगा. और ये मिलता है आपको एक रिमोट. बस इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं. आप किसी भी पुराने टीवी में इसको लगाएं और अपने पुराने टीवी में देखें ऐप्स, डिसेंट से ऐप्स. सारे ऐप्स का है, देख लो आप, जैसे YouTube हो गया, हॉटस्टार हो गया, नेटफ्लिक्स, प्राइम वीडियो वगैरह वगैरह वगैरह. So yeah, this was the quick unboxing of the MI 4K box. Cheers.